मैं ना यहाँ पे आ चुका हूँ। ये हमारा हाउस बोट है। आज रात के लिए हमारा हाउस बोट है यहाँ पे श्रीनगर डाल लेक में। होटल का बंदा है ना, वो शिकारा लेके आ रहे हैं हमको लेने। हम पहले जाएंगे, फ्रेश होंगे, फिर शिकारा राइड करेंगे। ठीक है, बोलते हैं शिकारा। और ये डाल लेके श्रीनगर में डाल लेके। मैं ना तो डाल लेक पे आ चुका हूँ और हमारा में मेरा स्टे है, जैसा कि मैंने आपको बताया। ये देखो छोटा सा यहाँ पे गार्डन एरिया जैसा है और यहाँ पे आई थिंक डिनर रहेगा। डाइनिंग टेबल यहाँ पे लगा हुआ है। ये मेरे पीछे देख रहे हो, ये पूरा किचन है और ये पूरा बोट पे है। ये बोट पूरा डाल लेक के अंदर बनाया हुआ है इन लोगों ने। और मैं भी आपको मेरा रूम बताता हूँ। यहाँ पे है डाल लेक के अंदर मेरा हाउस बोट रूम। तो मैं अभी आपको मेरा रूम टूर देता हूँ। देख रहे हो ये पूरा बोट है, अब देखो बड़ी सी बोट है और यहाँ इन लोगों ने पूरा रूम्स वगैरह रखा है। जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, ये पूरा हो गया। यहाँ ये पूरा हो गया हमारा कॉमन एरिया। हम यहाँ पे बैठ सकते हैं और चाय कॉफ़ी वगैरह कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ फ्रिज है छोटा सा और यहाँ पे है ना, तो आप आराम से व्यू एंजॉय कर सकते हो। देखो यहाँ का बहुत ही मस्त व्यू आ रहा है। यहाँ से पूरा व्यू एंजॉय कर सकते हो आप। ठीक है, तो यहाँ पे आप सो सकते हो आराम से और एंजॉय कर सकते हो। और ये हमारा कॉमन रूम है, यहाँ पे आप चाय कॉफ़ी वगैरह पी सकते हो बैठ के। और ये सब है हमारा रूम है ना। तो यहाँ पे दिखाओ, मैं आपको दिखाता हूँ। ये अभी बंद है रूम। ये है हमारा रूम, ये है छोटा सा रूम। ये एसी भी है इन्होंने अंदर रखा हुआ, क्योंकि अभी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये छोटा सा रूम है, देखो यहाँ पे एक किंग साइज बेड और एक एक्स्ट्रा बेड हमने रखवाया है। ठीक है, और यहाँ पे 2 चार्जिंग प्लग मिल जाते हैं, पंखा मिल जाता है। और बाथरूम में आपको दिखाऊँ ना, तो ये वॉश बेसिन हो गया और ये टॉयलेट, इंग्लिश टॉयलेट भी है और अपना इंडियन भी है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है शावर और ये है यहाँ पे बाथटब। ठीक है, तो ये है हमारा हाउस बोट के रूम का टूर। तो ऐसा है, देखो अभी मैं जाता हूँ। हमने शिकारा राइड है ना बुक करवाई। तो ये है हमारा रूम, देखा आपने। ये हाउस बोट में पूरा रूम है। और अभी हमने है ना, तो शिकारा राइड आती है ना, डाल लेक में शिकारा राइड ज़्यादा चलती है और फेमस है यहाँ पे। तो अगर आप आते हो ना, तो शिकारा राइड ज़रूर करना। हमने 350 रुपये में 1 घंटे के लिए शिकारा राइड का बुकिंग करवाया है। अभी वो आ रहा है बंदा लेने हमें। और अगर आपको 2 घंटे के लिए चाहिए तो 750 रुपीज़ लगेगा और वो आपको मार्केट गार्डन वगैरह सब घुमाएगा। हमने बोला हम बहुत गार्डन घूम चुके भाई, बहुत मार्केट घूम चुके, अब हमें सिर्फ यहाँ से राइड करवा। और शाम का टाइम है तो अच्छे से इंजॉय करते हैं व्यू को। और कल है ना हमारा रिटर्न फ्लाइट है। कल एयर इंडिया फ्लाइट है हमारा। एयर इंडिया मेरा 11वां एयरलाइंस। और फ्लाइट बोले तो बहुत ज़्यादा, लेकिन 11वां एयरलाइंस, सिर्फ एयरलाइंस की बात कर रहा हूँ। ठीक, और अब यह ना मैं निकलता हूँ शिकारा राइड के लिए और आपको वहाँ का व्यू बताता हूँ। पीछे देख रहे हो आप, ये है शिकारा राइड जो कि हमारे लिए आई है। अभी हम यहाँ से जाएंगे। 1 घंटे की राइड रहेगी यहाँ पे। और हमने पे किया है 350 रुपये पर पर्सन। ठीक है, देखो शिकारा में ना तो फ्रूट भी बिकते हैं। देखो आप, पूरा फ्रूट, फ्रेश फ्रूट करके। और ये जो डाल लेक है ना, उसका पानी इतना ख़राब स्मेल मार रहा है, इतना ख़राब स्मेल मार रहा है कि क्या ही बताऊँ मैं आपको। पता नहीं रात को क्या होगा अभी। ये देखो यहाँ पे ये बच्चा नहा रहा है, इतने गंदे पानी में ये नहा रहा है। कैसे यार, इतने ख़राब पानी में वो बच्चा नहा रहा है कि क्या ही बताऊँ मैं आपको। ये देखो शिकारा राइड के लिए 1 घंटे के इनफ है। 1 घंटा आराम से पीसफुली देखेंगे और एंजॉय करेंगे। वहाँ इतने गंदे पानी में वो बच्चे वहाँ पे नहा रहे हैं। देखो आप पानी देखो कितना गंदा है। देखो डाल लेक का पानी इन लोगों को साफ़ करना चाहिए, क्योंकि इतनी टूरिज़्म आती है, इतना उनसे पैसा बनता है, तो ये उनको साफ़ सफाई रखनी चाहिए। मेरा पर्सनल सजेशन है। ये लोगों ने ना ऐसे बोट में ATM रखा है। देखो बोट हाउस में पूरा ATM रखा है। SBI ATM, आई थिंक बैंक भी है क्या, नहीं पूरा ATM ही है। यहाँ पे ना
ना तो पूरा बोटिंग में है ना वो लोग बारबेक्यू भी बेच रहे हैं। ऐसे जो बोट है ना उसी में बारबेक्यू रखते हैं। और ये बारबेक्यू वाला है ना, तो मैंने सिर्फ भाव टाल किया। मैंने भाव पूछा कि क्या प्राइस है, तो वो बोल रहा कि 4500 पर प्लेट। मैंने बोला व्हाट, तो बोलने लगा 90% डिस्काउंट फॉर यू। 450 रुपये हो गए। मैंने बोला भाई नहीं चाहिए, रहने दे तेरे पास। और उसमें क्वांटिटी कितनी थी, 18 इतने टिक्के थे, चिकन टिक्कास। लोटस का गार्डन, कमल का पूरा गार्डन है, देखो कमल फ्लावर आते हैं ना, उसका पूरा गार्डन। गोल्डन लेक है। तो यहाँ पे ना वो जब तक ये जान मूवी है ना, उसमें शूटिंग हुई थी ना। कौन सा सॉन्ग हुआ था उसमें, GRA ऐसे ही बोट उसमें हुआ था, देख रहे हो, ऐसे ही बोट में शिकारा बोट में हुआ था शूटिंग। और यहाँ पीछे है ना तो एक ये बेस्ट व्यू रिजॉर्ट है ना, बेस्ट व्यू रिजॉर्ट ना, हाँ वो रिजॉर्ट में वो शाहरुख खान दे रहा था उस मूवी के वक्त। राइड करके आए ना, वैसे हमने डिनर किया। फिर आराम से यहाँ के लोकल लोग थे ना, जो यहाँ के ओनर थे, उनसे बातचीत की, बहुत सारी बात की। तो ये डाल लेक में टोटल 6000 बोट हाउस है, डिलक्स बोट हाउस। और वो एक बोट हाउस कितने के पता है आपको, 2.5 करोड़। भाई कश्मीर गरीब नहीं है, कश्मीर बहुत ही पैसे वाला है। जब से बच्चा समझने लगता है ना, तब से ये लोग हैं ना, तो यहाँ पे ये पूरा लेक है, इन लोगों ने लेक पे ही पूरी ज़िंदगी गुजारी है। जो हमारे जो होटल के ओनर है ना, वो भी बोल रहे थे कि उनका बर्थ भी इसी बोट में हुआ है। तो उनकी उम्र अभी 40-45 साल की होगी। तो ये है, जब बच्चा पैदा होता है ना और समझने लगता है ना, तब से उन लोग यहाँ पे फेंक देते हैं पानी में तैरना सिखाने के लिए। वो तैरना सीखते हैं पहले, फिर उनकी पूरी लाइफ ही पानी से डिपेंडेंट है, कोई बोट से डिपेंडेड है, ऐसी बोट से डिपेंडेंट है। तो ये थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर की, और ये जानने की चीज़ है, कश्मीर गरीब नहीं है भाई। तो आज के एपिसोड को यहीं पे समाप्त करता हूँ। अभी बज रहे 12:30। बहुत सारी बातें की हमने यहाँ के लोकल लोगों से, और बहुत कुछ जानने के लिए मिला। और अभी सीधा सो जाते हैं, और सुबह में जल्दी 10 बजे हमें निकलना है एयरपोर्ट के लिए। तो अभी सीधा जाके सो जाते हैं, और आज के एपिसोड को यहीं पे समाप्त करता हूँ। आई होप आप सब लोग को मेरा भी वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड क्लिक द बेल आइकन, क्योंकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास पहले आ जाए। और लाइक करो और डिसलाइक करो, अगर अच्छा लगा तो लाइक करो, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करो। प्लीज़ कुछ तो करके जाओ, ठीक है।